शादी करने आ गई हो मैं, अब बाहर कैसे जाऊंगी? देखो तुम्हें ज्यादा पैसा दे तो मुझसे शादी करोगी, सच्चा प्यार कहाँ में? शादी करनी है या नहीं मेरा फैसला है, तुम्हें क्या लेना देना। 20 वाली रिया, क्या तुम शादी रजिस्ट्रेशन करोगे? क्योंकि हम दोनों को छोड़ दिया गया है तो क्यों नहीं हम दोनों शादी कर ले। ठीक है। वो लड़की पैसे लेकर भाग गए, कोई और ढूंढता हूँ ताकि घर वाले शादी करने के लिए दबाव न डालें। जरूरत नहीं, मैं पहले ही शादी कर चुका हूँ। क्या? मैंने तो शादी कर ली, लेकिन अब तो जान नहीं पाए तुम करते क्या हो। तुम्हें पहनावा देखकर लगता है कि तुम बिजनेसमैन हो ना। अब तुम जैसा समझ लो। अरे आगे एक ज्वेलरी की दुकान है, बढ़िया है, चलो चलते हैं। सचमुच कितना सुंदर है, वाकई अद्भुत है। मैं इस हार को देखना चाहती हूँ। ठीक है। 4 लाख में तो इसे खरीद भी नहीं सकती। 400 कहो। माफ कीजिए मैडम, मैं गलत टैग लगा दिया था। इस नेकलेस की असली कीमत 400 है। 400 इतना कम मैं ले लेती हूँ। तो अगर आपको ऐसे ही फैक्ट्स देखना है तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।